फ्रेंड्स, मैं हूं शाकिब। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल शाकिब टेक। आज के इस वीडियो में हम धुआ के एनवीआर या फिर डीवीआर के अंदर से जब बीप साउंड आती है तो उसको प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करते हैं, उसकी ट्रबल शूट को कैसे करते हैं, वो प्रॉब्लम क्यों आती है, क्यों बीप साउंड आती है एनवीआर या डीवीआर के अंदर से, इन सारी चीज़ों के बारे में जानेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको इस तरह के और भी टेक्निकल वीडियो मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको इंटरनेट एक्सप्लोरर ओपन करना है और उसके अंदर जो आपके एनवीआर का आईपी एड्रेस है वो आईपी एड्रेस को यहाँ एक नया टैब लेके उसके अंदर टाइप करना है। उसके बाद आपको सिंपली इंटर बटन प्रेस करना है। जैसे ही आप इंटर प्रेस करेंगे तो आपके एनवीआर का लॉगिन पेज ओपन हो जाएगा। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे मेरे एनवीआर का लॉगिन पेज ओपन हो गया है। पेज ओपन होने के बाद आपको आपके यूज़र नेम और पासवर्ड के हेल्प से अपने एनवीआर को सबसे पहले लॉगिन कर लेना है। तो चलिए हम सबसे पहले अपने एनवीआर को लॉगिन करते हैं। धुआ का बाय डिफ़ॉल्ट यूज़र नेम एडमिन होता है और उसका पासवर्ड जो आपने डाल रखा है अपने एनवीआर का वो पासवर्ड यहाँ पे आपको डाल देना है। पासवर्ड डालने के बाद अगर अपने पासवर्ड को व्यू करना चाह रहे हैं तो यहाँ पर आई बटन दिया हुआ है। आई बटन को प्रेस करके आप अपने पासवर्ड को व्यू भी कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर एक टाइप का ऑप्शन है जिसमें आपको टीसीपी सेलेक्ट करना है। उसके बाद नीचे आपको लैन सेलेक्ट करना है एंड देन उसके बाद नीचे एक लॉगिन का बटन दिया हुआ है। लॉगिन के बटन को क्लिक करके आपको अपने एनवीआर को लॉगिन करना है। जैसे ही आप लॉगिन के ऊपर क्लिक करेंगे आपका एनवीआर लॉगिन हो जाएगा। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे हमारा एनवीआर जो है वो लॉगिन हो चुका है। एनवीआर लॉगिन होने के बाद आपके लैपटॉप के ऊपर कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने के लिए मिलेगा। राइट टॉप के ऊपर आपको सारी ऑप्शंस देखने के लिए मिलेगी। ये देखिए जहाँ पे सबसे पहला प्रीव्यू का ऑप्शन है, दूसरा प्लेबैक का ऑप्शन, तीसरा अलार्म और चौथा सेटअप का ऑप्शन है। तो आपको सिंपली सेटअप का जो ऑप्शन है सेटअप के ऑप्शन के अंदर जाना है। जैसे ही आप सेटअप के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारा ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, जिसमें सबसे पहला है इमेज, दूसरा है नेटवर्क का ऑप्शन, तीसरा इवेंट का, चौथा स्टोरेज का, पांचवा जो है आपका वो सिस्टम का है, तीसरा जो मिडिल में आपको ऑप्शन दिख रहा है इवेंट का, आपको इवेंट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप इवेंट के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, जिसमें सबसे पहला है वीडियो डिटेक्शन, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है अलार्म का और तीसरा ऑप्शन जो है एबनॉर्मलिटी का। तो आपको सिंपली एबनॉर्मलिटी के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। सेम डीवीआर के अंदर भी आपको सेम फंक्शन देखने के लिए मिल जाएगा। तो आपको सिंपली आप अपने डीवीआर को लॉगिन कर लेना है, सेटअप के अंदर जाना है। सेटअप के अंदर जाने के बाद आपको इवेंट के अंदर, इवेंट के बाद एबनॉर्मलिटी के अंदर आना है। फिर यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का पेज ओपन होकर आएगा। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पे देखिए एसडीडी का यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है, दूसरा नेटवर्क का ऑप्शन दिया हुआ है, तीसरा यूज़र नेम का ऑप्शन दिया हुआ है। तो सिंपली आपका जो पहला ऑप्शन है एसडीडी का उसके अंदर जाना है। उसके अंदर जाने के बाद यहाँ पर इवेंट टाइप आपको शो हो रहा होगा। इवेंट टाइप के राइट साइड में यहाँ पे देखिए बहुत सारे ऑप्शंस आपको, यहाँ इस एरो बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको बहुत सारे ऑप्शंस दिखेंगे, जिसमें सबसे पहला है नो एचडीडी। तो यहाँ इसको नो एचडीडी को सेलेक्ट करना है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपके एनवीआर के अंदर या फिर आपके डीवीआर के अंदर आपका हार्ड ड्राइव इंस्टॉल नहीं है तो उसके वजह से भी आपका डीवीआर या एनवीआर बीप साउंड कर सकता है। अगर आपने अपने डीवीआर या एनवीआर के अंदर हार्ड ड्राइव इंस्टॉल नहीं किया है तो आपको, और तो ऑब्वियसली है उसकी वजह से आपका एनवीआर या जो डीवीआर है वो बीप साउंड क्रिएट करेगा। तो उस बीप साउंड को बंद करने के लिए, क्लोज़ करने के लिए यहाँ पर इस ऑप्शन के अंदर आना है। यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है नो एचडीडी और उसके बाद जो ये ऑप्शन है इनेबल का, इसको आपको सिंपली यहाँ से डिसेबल कर देना है। ये ऑप्शन अगर आपको इनेबल दिख रहा होगा तो उसको डिसेबल कर देना है और उसके बाद आपको ओके बटन प्रेस करना है। तो एक तो ये कारण है कि आपके हार्ड ड्राइव या फिर एनवीआर के, आपके डीवीआर या फिर एनवीआर के अंदर अगर हार्ड ड्राइव इंस्टॉल नहीं है तो जिसके वजह से भी आपका एनवीआर बीप साउंड करता है। चलिए दूसरे ऑप्शंस की तरफ बढ़ते हैं। इसके अंदर जब इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो दूसरा ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है एचडीडी एरर। आपके एनवीआर के अंदर हार्ड ड्राइव इंस्टॉल्ड है, अगर हार्ड ड्राइव के अंदर कुछ भी प्रॉब्लम आती है, कुछ फॉल्ट होता है, किसी भी कारण से उसके अंदर कुछ भी एरर आता है तो उस केस में भी आपका जो है हार्ड ड्राइव जो है, आपका एनवीआर जो है वो बीप साउंड करना शुरू कर देता है। तो अगर आप उस केस में आप क्या करें, या तो आप अपना हार्ड ड्राइव जो है वो रिप्लेस कर दें। तो आप अपना हार्ड ड्राइव रिप्लेस कर देंगे तो आपका जो बीप साउंड आना है वो बंद हो जाएगा। सपोज दैट अगर आपको उस वक्त आपके पास हार्ड ड्राइव अवेलेबल नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं, और आप बीप साउंड को बंद करना चाहते हैं तो आपको इस ऑप्शन के अंदर आना है एबनॉर्मलिटी के अंदर। एबनॉर्मलिटी के अंदर के आने के बाद इवेंट टाइप में आपको सेलेक्ट करना है एचडीडी एरर और ये जो बटन इनेबल दिया है इसको आपको यहाँ से सिंपली डिसेबल कर देना है और डिसेबल करने के बाद ओके कर देना है। आपका बीप साउंड आना बंद हो जाएगा। फिर जैसे ही आप नया हार्ड ड्राइव इसके अंदर डालेंगे तो फिर ये ऑप्शन के अंदर आके इसको इनेबल कर देना है। इसको इनेबल इसलिए करना है
कि अगर फ्यूचर में कुछ प्रॉब्लम होती है आपके हार्ड ड्राइव के अंदर तो आपको पता चल सके। अगर ये यहाँ से डिसेबल रहेगा तो आपको प्रॉब्लम पता नहीं चल पाएगा कि आपका हार्ड ड्राइव वर्किंग है, आपके हार्ड ड्राइव के अंदर कुछ प्रॉब्लम भी आती है तो आपको उसकी खबर नहीं मिल पाएगी। तो इसलिए इसको हम लोग इनेबल रखते हैं कि जैसे ही हमारे हार्ड ड्राइव के अंदर कुछ प्रॉब्लम हो तो हमारा बीप साउंड एनवीआर से आना शुरू हो जाए और हम फ़ौरन अपने हार्ड ड्राइव को चेंज कर लें। क्योंकि आपको पता है कि जो भी हमारा सीसीटीवी कैमरा लगा होता है उसका फुटेज स्टोरेज जो है वो हार्ड ड्राइव के अंदर ही इंस्टॉल होता है। अगर आपका डेटा आपके हार्ड ड्राइव के अंदर इंस्टॉल ही नहीं हुआ, अगर कुछ आपको हैपनिंग हो गई, कुछ चोरी हो गया, कुछ इंसिडेंट हो गया, तो फिर आपको उस केस में आपको डेटा नहीं मिल पाएगा। तो इसलिए हम लोग इसको इनेबल रखते हैं कि कुछ प्रॉब्लम होती है तो बीप साउंड आना शुरू होता है तो फिर फ़ौरन हम हार्ड ड्राइव चेंज कर देते हैं, तो यहाँ से बीप साउंड बंद हो जाता है। ये दो ऑप्शन है, या तो आप अपना हार्ड ड्राइव चेंज कर ले, अगर आप उस वक्त हार्ड ड्राइव चेंज नहीं करना चाहते हैं और बीप साउंड को पैरेलली साथ ही साथ बंद करना चाहते हैं तो ये ऑप्शन को आके आप इसको डिसेबल करेंगे, ओके करेंगे, आपका बीप साउंड आना बंद हो जाएगा। तीसरा, आपके एनवीआर के अंदर या डीवीआर के अंदर प्रॉब्लम हो सकती है। यहाँ पर देखिए एक नो स्पेस का ऑप्शन दिया हुआ है। नो स्पेस का ऑप्शन के अंदर जब अगर ये इनेबल है, इसका मतलब ये हुआ जब आप फर्स्ट टाइम हार्ड ड्राइव इंस्टॉल करते हैं अपने एनवीआर या डीवीआर के अंदर और अगर ये आपका ऑप्शन इनेबल है तो जैसे ही आपका हार्ड ड्राइव, यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन दिया हुआ है लेस देन 20 या फिर कुछ भी हो सकता है, लेस देन 10 या फिर लेस देन 5, आपको यहाँ पे डेटा सेलेक्ट करना होता है। अगर लेस देन, इसका मतलब ये होगा कि लेस देन 20% अगर आपका हार्ड ड्राइव फुल होना बचा हुआ है तो आपका जो हार्ड ड्राइव है वो बीप साउंड करना शुरू कर देगा। तो आपको क्या करना है, ये ऑप्शन को यहाँ पे आके इसको डिसेबल कर देना है। ये इनेबल है, इसको बंद कर देना है और इसको ओके कर देंगे तो आपके जो एनवीआर के अंदर से या फिर डीवीआर के अंदर से जो बीप साउंड आ रहा है वो आना बंद हो जाएगा। तो इस तरह से करके आप अपने जो एनवीआर या फिर डीवीआर के अंदर से बीप साउंड आते हैं उसका आप ट्रबल शूट कर सकते हैं। उस प्रॉब्लम को आप यहाँ से इस ऑप्शन के एबनॉर्मलिटी के ऑप्शन से के अंदर आकर आप यहाँ से इसको अपने एनवीआर के अंदर जो अलार्म आता है, जो बीप साउंड आता है, उसको यहाँ से आप बंद कर सकते हैं। आज के वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और अगर मेरे चैनल पर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको भी इस तरह का टेक्निकल वीडियो मिलता रहे। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।